देख लीजिए पिस्टन का क्या हालत हो गया। इसके लिए हम पिस्टन चेंज करेंगे। ये पिस्टन को पूरा दाग आ गया देख लीजिए। और इसका टाइमिंग पैड चेंज करेंगे फ्रेंड्स। ये टाइमिंग पैड देख लीजिए खराब। हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग। तो आज हमारे पास है ये पल्सर 150 BS4 का मॉडल है। इसमें साउंड का बहुत ही प्रॉब्लम है और धुआं भी मार रहा है। तो अभी हम इसको स्टार्ट करके आपको दिखाएंगे क्या है प्रॉब्लम। तो ये सुन लीजिए साउंड इसका। फ्रेंड्स, इसमें साउंड का बहुत ही प्रॉब्लम है और इसका बहुत ही वाइब्रेशन आ रहा है। तो इसके लिए हम इसका पूरा, आप ये धुआं भी मार रहा है, इसका हाफ इंजन खोलेंगे और क्या क्या चेंज करेंगे आप वीडियो पूरा देखते रहिए, आपको वीडियो में पता चल जाएगा। तो अभी इसका इंजन ओपन कर लेते हैं, बाद में आपको दिखाएंगे। तो फ्रेंड्स, हमने अभी पूरा इंजन निकाल लिया है। तो अभी इसका क्या क्या पार्ट चेंज करना है अभी आपको दिखाएंगे, जो गाड़ी का साउंड भी ठीक हो जाए और धुआं का भी प्रॉब्लम ख़त्म हो जाए और लंबा चले गाड़ी। इसके लिए हम चेंज करेंगे पिस्टन। ये पिस्टन का हालत देख लीजिए कितना ख़राब है, पूरा पास लगा का। तो ये देख लीजिए पिस्टन का क्या हालत हो गया। इसके लिए हम पिस्टन चेंज करेंगे। ये पिस्टन को पूरा दाग आ गया देख लीजिए। और इसका टाइमिंग पैड चेंज करेंगे फ्रेंड्स। ये टाइमिंग पैड देख लीजिए ख़राब है। और इसका टाइमिंग चेंज करेंगे, ये वाला इधर दिखा दो। ये टाइमिंग चेंज करेंगे हम, बदली करेंगे इसका। और इसका जो हेड का वेल्व है ये भी बदली करेंगे। और इसका ये बैलेंसर गियर बोलते हैं, इसको भी चेंज करेंगे हम। ये भी ख़राब हो गया है, इसका दांत कट गया है देख लीजिए। तो आज का वीडियो में बस इतना ही है फ्रेंड्स। आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फ्रेंड्स। और फिटिंग का वीडियो पार्ट 2 में आएगा, आप देख लीजिएगा।